तुम जिस इंसान के पीछे अपनी इज्जत नफ्स, अपनी मुस्कुराहट और अपना सुकून बर्बाद कर रहे हो ना, वो तुम्हारी सच्ची मोहब्बत का नहीं, तुम्हारी मजबूरी का फायदा उठा रहा है। तुम समझते हो कि बार बार झुकने से, मिन्नतें करने से और रोकर मनाने से सामने वाले के दिल में मोहब्बत जाग जाएगी। अरे नादान, भीख में मांगी हुई मोहब्बत में कभी इज्जत नहीं होती। हम इंसानों को अपनी कायनात बना लेते हैं और फिर जब वही इंसान हमारे दिल को अपने पांव तले कुचल देता है तो हम मायूस होकर बैठ जाते हैं कि हमारी किस्मत ही खराब है। याद रखो, जिस रिश्ते में तुम्हें हर वक्त खुद को दुरुस्त साबित करने के लिए सबूत देने पड़े और जहां तुम्हारे आंसुओं की कोई कीमत ना हो, वो रिश्ता तुम्हें मोहब्बत नहीं, सिर्फ डिप्रेशन दे सकता है। जब अल्लाह देखता है कि तुम किसी इंसान की खातिर अपनी हदें पार कर रहे हो और अपनी इज्जत दांव पर लगा रहे हो, तुमसे दूर कर देता है। आज ही अपने आंसू पूंछो और इंसानों के सामने गिड़गिड़ाना बंद करो। मुसल्ले पर आकर उस रब से दिल लगाओ जो अकेला नहीं छोड़ता और हमेशा इज्जत